आई नो गाइज मेरी वीडियोस का इतनी देर से कोई भी वेट नहीं था कर रहा। मैं सोच रहा था कि कोई ना कोई सब्सक्राइबर तो मुझे कहेगा कि एजे भाई क्या हुआ, इतनी देर हो गई आपने वीडियो नहीं अपलोड की। तो मैंने कहा मैं एडिट हो जाऊं एंड वीडियो अपलोड कर दूं। आल्सो देर इज़ वेरी पॉसिबिलिटी कि आप लोगों को आज की ये जो वीडियो है उसकी क्वालिटी को इतनी ज़्यादा अच्छी ना लगे, लेकिन ये सोचकर ही लाइक कर देना कि मैं रात के 1 बजे बैठकर वीडियो को शूट कर रहा हूँ। एक्चुअली 1 बजे मेरी गैरेज जागी है, इसलिए मैं वीडियो बना रहा हूँ। सो तुम लोगों को क्या लगता है कि ये जो कीबोर्ड तुम लोग अभी देख रहे हो ये कितने का होगा? रेड कलर्स की लाइट्स के साथ आता है विद मैकेनिकल स्विचेस। एंड यू नो गाइज व्हाट, जब मैं इस कीबोर्ड की प्राइस तुम लोगों को बताऊंगा तब तुम लोगों का रिएक्शन इस तरह का होगा। लैशअप कंपनी की तरफ से आता है, मुझे नहीं पता मैं इनके नाम को सही से प्रोनाउंसिएट कर भी रहा हूँ कि नहीं, लेकिन आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर इनका नाम एंड कीबोर्ड के ऊपर भी इनका नाम लिखा हुआ है, रोल्स वगैरह में आप लोग देख ही रहे होंगे। तो इस कंपनी की तरफ से आता है। इस कीबोर्ड की प्राइस जस्ट 1800 रुपीज़ है। एंड यू नो गाइज व्हाट, ये कीबोर्ड मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा है। आई मीन गाइज इसके अगर मैं फील की बात करूँ, इसको जब हम लोग टाइप करते हैं इसका से जो ओवरऑल आपको एक्सपीरियंस मिलता है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। आप लोगों को ऐसा लगेगा कि शायद आपको 4-5 हज़ार रुपये वाला कीबोर्ड जो है ना वो चला रहे हो। अभी इस कीबोर्ड की डिटेल्स के बारे में हम लोग बात करते हैं, देन मैं आप लोगों को ये भी बताऊँगा कि आप इतना सस्ता कीबोर्ड किससे परचेज कर सकते हैं। नाउ फर्स्ट टॉक अबाउट द अनबॉक्सिंग। तो इसका जो बॉक्स है वो कुछ इस तरह से देखने को मिलता है। अब आप लोग कह रहे होगे कि इसकी ब्रांडिंग भाई किधर है, ये कौन सा खाकी रंग का बॉक्स है एंड उसके अंदर कीबोर्ड है। तो यार ये एक रिफर्बिश्ड कीबोर्ड है। अब ये सुन के भाग ना जाना, रिफर्बिश्ड से मुराद ये नहीं है कि ये कोई बेकार है। रिफर्बिश्ड से मुराद कुछ ऐसा है कि अगर मैं अमेज़ॉन की ही बात कर लूँ तो आप लोगों को पता है अमेज़ॉन की जो रिटर्न पॉलिसी है, अमेज़ॉन फिल वक्त पाकिस्तान के अंदर तो नहीं है लेकिन मुझे उसके बारे में काफ़ी कुछ पता है। अमेज़ॉन की जो रिटर्न पॉलिसी होती है जिसमें आप अगर आपके प्रोडक्ट के अंदर तो थोड़ा बहुत नुक्स निकल जाए तो वो अमेज़ॉन जो है वो रिटर्न कर लेता है, ठीक है। तो वो सारी चीज़ें जो अमेज़ॉन की रिटर्न पॉलिसी के मुताबिक वापस चली जाती हैं, वापस हो जाती हैं, वो उन चीज़ों में जो थोड़ा बहुत नुक्स होता है उसको दूर करके वो रिफर्बिश्ड की टाइप तौर पे जो है वो मार्केट के अंदर सेल होती हैं काफ़ी ज़्यादा सस्ते में। एंड उनके अंदर जो भी प्रॉब्लम पहले होती है उसको फिक्स कर दिया गया होता है। वो समथिंग लाइक आप कह सकते हो कि न्यू होता है, लेकिन बस उसका नाम जो है ना वो रिफर्बिश्ड हो गया न्यू से। सो ये कीबोर्ड जो है वो ब्लू स्विचेस के साथ आता है। सारे मैकेनिकल स्विचेस हैं, अलग-अलग स्विचेस आपको देखने को मिलते हैं। अगर मैं लाइट्स की बात करूँ तो ये RGB नहीं है, इसके अंदर रेड लाइट्स हैं, लेकिन ऑफकोर्स यार आप 1800 रुपये में क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं। मैं पहले बता दूं मेरा इसके ऊपर टाइपिंग एक्सपीरियंस बहुत ज़्यादा अच्छा रहा है। मेरे पास कॉर्सर का K95 भी पड़ा हुआ है एंड लिटरली गाइज मुझे वो चलाने में उतना मज़ा नहीं आता जितना ये चलाने में मज़ा आता है। उसकी रीज़न यार सिंपल सारी है, क्योंकि मैं जो है वो गेम्स वगैरह खेलता हूँ एंड जो कॉर्सर का K95 कीबोर्ड है वो काफ़ी ज़्यादा बड़ा है। वो एक फुल साइज़ का कीबोर्ड होने के साथ साथ उसके अंदर आप समझ लो कोई 10, 12, 15 कीज़ और हैं एडिशनल, जो कि उन्होंने आप कह सकते हो कि शॉर्टकट के तौर पे दिया है। आप उनको कोई भी जो है ना काम के लिए रख सकते हो। जैसे मैं एक की दबाता हूँ तो माई कंप्यूटर खुल जाएगा, एक की दबाता हूँ तो वो गूगल क्रोम खोल जाएगा, इस तरह से। लेकिन वो काफ़ी ज़्यादा बड़ा है तो इसलिए मुझे वो यूज़ करने में जो है ना वो उतना मज़ा नहीं आता, क्योंकि गेम खेलते दौरान जो है ना वो हमने अपने कीबोर्ड को इस तरह से टिल्ट करके रखना होता है। तो आपको पता ही है अगर आप भी कॉम्पिटिटिव गेम्स वगैरह खेलते हैं। सो आई जस्ट वांट टू टेल यू कि ये कीबोर्ड यूज़ करने में बहुत ज़्यादा मज़ा आता है यार। 1800 रुपये का कीबोर्ड था और मुझे यकीन नहीं था आ रहा कि यार ये 1800 रुपये इस कीबोर्ड की प्राइस है। बिल्ड क्वालिटी बहुत ज़्यादा अच्छी है। अगर मैं की कैप्स की बात करूं जो कि ऊपर लगी हुई हैं वो भी बहुत ज़्यादा अच्छी हैं, उनकी क्वालिटी भी अच्छी है। एंड ऑफ कोर्स मैं यहाँ पे 1800 रुपीज़ के अकॉर्डिंगली ही आपको सारी चीज़ें बता रहा हूँ। एंड क्योंकि ये ब्लू स्विचेज़ हैं तो इनकी आवाज़ भी ज़रा क्लिकी है, तो आप लोगों को सही गेमरी टाइप की फील आती है। आई नो कि हमारी वीडियो काफ़ी ज़्यादा शॉर्ट है, लेकिन यार मैं नहीं था चाहता कि आप लोगों का ज़्यादा टाइम वेस्ट करूं।
मैं आप लोगों को ये बता देता हूँ जल्दी जल्दी कि आप लोग ये कीबोर्ड किससे परचेज कर सकते हो। ह्यूज थैंक्स टू गेम एंड गीक्स जिन्होंने मुझे ये कीबोर्ड प्रोवाइड किया। 1800 रुपये का ये कीबोर्ड है, आप लोग चाहे तो उनसे परचेज कर सकते हैं। मे बी जब आप उनके पास जाएँ तब उनके पास इस कंपनी का कीबोर्ड या यही स्पेसिफिक मॉडल अवेलेबल ना हो, ऐसा होने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस है क्योंकि एक लिमिटेड स्टॉक ही आता है, लेकिन अक्सर उनके पास स्टॉक आता रहता है। तो आप लोग उनसे पूछ सकते हैं कि इस वक्त रिफर्बिश्ड के अंदर आपके पास कौन कौन से कीबोर्ड्स पड़े होते हैं, वो आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा सस्ते में मिल जाएंगे एंड आप लोगों को कम प्राइस के अंदर एक बहुत अच्छा मैकेनिकल कीबोर्ड देखने को मिल सकता है। वहाँ पे आप लोगों को RGB कीबोर्ड्स भी देखने को मिल जाएंगे जिनकी लाइट्स को आप फुली जो है वो चेंज भी कर सकते हैं। तो मोस्ट प्रोबेबली जब आप लोग उनसे कीबोर्ड लेने जाओगे तो उन ख़त्म हो गया ना उनका जो स्टॉक है उनके पास, तो उनके पास कोई और कीबोर्ड्स आ गए होंगे। मैंने उनसे कॉर्सर का K95 भी लिया था, वो भी रिफर्बिश्ड में था, लेकिन यार वो लगता बिल्कुल नहीं है रिफर्बिश्ड एंड उसकी प्राइस भी काफ़ी ज़्यादा कम थी। तो आप लोग जाओ अपने बजट के मुताबिक वहाँ पे देखोगे उनके पास कौन कौन से कीबोर्ड्स अवेलेबल हैं, तो आप लोग उनसे कोई भी कीबोर्ड जो आपको अच्छा लगता है काफ़ी ज़्यादा कम प्राइस के अंदर परचेज कर सकते हो। एंड ऑफ कोर्स कीबोर्ड्स के अलावा आप उनसे गेमिंग PCs वगैरह, ग्राफिक कार्ड वगैरह भी बाय कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन के अंदर उनकी शॉप का लिंक एंड एड्रेस वगैरह होगा, आप लोग उनसे ऑनलाइन डिलीवरी भी करवा सकते हैं। सो क्विक अपडेट कि मैं अपना स्टूडियो तैयार कर रहा हूँ एक न्यू जगह के ऊपर, वहाँ पे अभी जो है वो रंग वगैरह कलर वगैरह होना है, उसके बाद काफ़ी सारे काम होने हैं, उसमें मैं बिज़ी हूँ, इसलिए मैं वीडियोज़ वगैरह जो है वो नहीं बना पा रहा, लेट हो रही है। तो वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करो, दोस्तों में शेयर करो, मेरे चैनल की कुछ और वीडियोस देखो। अगर आप लोगों को कंटेंट अच्छा लगता तो आप लोग सब्सक्राइब भी कर सकते हो। इसी तरह का मज़ीद कंटेंट देखने के लिए इसी तरह का मज़ीद कंटेंट नहीं, आप लोगों को टेक्निकल कंटेंट देखने को मिलेगा एक्चुअली में मेरे चैनल के ऊपर। तो अगर आप लोग टेक्निकल बंदे हैं तो आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। एज ऑलवेज अ ह्यूज थैंक्स फॉर वॉचिंग एंड आई विल सी यू ऑल विद द नेक्स्ट वन। अल्लाह हाफिज़। भूल जाता हूँ यार बीच में, मैं क्या करूँ, मैं भी देसी लौंडा।